नमस्ते दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि छींक आने से पहले हमारा चेहरा ऐसा लगता है जैसे कोई कार का टायर पंचर हो गया हो। आठी! सोचो छींक क्यों आती है। क्या ये सच है कि छींक 160 किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से दौड़ती है? अगर ये सच है तो छींक तो रेसिंग कार की बहन निकली भाई। अब चलिए जानते हैं छींक क्यों आती है। दोस्तों, जब नाक में धूल के छोटे छोटे गुंडे आते हैं तो वहां पार्टी करना शुरू कर देते हैं। नाक कहती है ये मेरे बस का नहीं है और ब्रेन को बुलाती है। ब्रेन गुस्से में बोलता है निकलो यहाँ से। बस फिर आती है हमारी सुपर पावर छींक। और सारे गुंडे बाहर। आइए जानते हैं छींक की रफ्तार कितनी होती है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं छींक की स्पीड लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। सोचो, अगर छींक रेस कार होती तो फार्मूला 1 में इसका नाम होता स्पीडी स्नीजर। और मजे की बात बताऊं, अगर छींक की रेस लगाई जाए तो 10 छींक में 9 बार छींक ही जीतती है, कार हमेशा हार जाती है। अब जानते हैं हम छींकते समय आंखें क्यों बंद करते हैं। अब इस सवाल का मजेदार जवाब सुनो। जब भी हम छींकते हैं हमारी आंखें कहती हैं हम यहाँ नहीं है भाई, क्योंकि अगर आंखें खुली रही तो वो भी झटका खा लेंगी। तो अगली बार जब छींक आए अपनी आंखों को बोलो अरे यार मुझे अकेला छोड़ दिया। अब चलिए जानते हैं छींक स्वास्थ्य के लिए क्यों अच्छी है। दोस्तों, छींक को नाक का सुपर क्लीनर कहा जाता है। नाक का छोटा वर्कर बोलता है सब गंदगी बाहर, मैं चमका दूंगा नाक को, और फिर शुरू हो जाता है सुपर सफाई का काम। छींक हमारी नाक का धोने वाला वॉशिंग मशीन है। बस ये बात दिमाग में रखो, छींक आए तो कहो ओ नाक जी आप तो सुपरस्टार हो। अब आइए जानते हैं सूरज देखकर छींक क्यों आती है। कुछ लोगों को सूरज देखते ही छींक आती है। सूरज जैसे कहता है हे इंसान, छींक आ गई तो लाइफ मस्त लग रही है। आइए जानते हैं छींकने के सही तरीके क्या हैं। अगर छींकने का सही तरीका जानना है तो स्नीजिंग हीरो को देखो। छींक हमेशा कोहनी में करनी चाहिए। हाथ साफ करो और अपने दोस्तों को बचाओ। और एक मजेदार स्लोगन लगाओ, छींकने का सुपर हीरो बनो। अब आइए जानते हैं छींक का जादुई असर। अरे सुनो तो सही, क्या आपको पता है छींक की ताकत इतनी जबरदस्त है कि वह जादूगरों को भी पीछे छोड़ देती है। छी! और देखो अचानक बच्चा कितना पॉजिटिव हो गया। न एक तरफ किताबें उड़ रही हैं, न बॉलें, न गत्ते, न चॉकलेटी गिफ्ट्स। दोस्तों, छींक आपकी जान में अचानक मैजिक भर सकती है, क्योंकि ये ऐसा जादू है जो तुम और हम सभी कर सकते हैं। तो अगली बार छींक को ऐसे मत देखो, ये कुछ नया जादू है जो थोड़ा सा बीन्स की खुशबू से आता है। क्या आप भी कभी सोचते हो जब छींक आए तो हम उसके साथ सुपर क्लू जेस्चर कैसे दिखाएं? क्या होता है दोस्तों, छींकते छींकते हर किसी को हाथ में क्या कूल कूल बोलने की सोचते हो, जैसे आई एम द बॉस ऑफ स्नीजिंग। अब जानते हैं नई फन थ्योरी, छींक और सुपर फूड। क्या तुमने कभी सोचा है बच्चों, छींक में छिपी है सुपर फूड की ताकत। देखो बच्चा खा रहा था पेपर प्लेन जैसी सुपर फूड, एक चिप्स में छोड़ा छी, और उसके बाद से ही उसका माइंड ब्लास्ट हो गया। टाइप किया छींक से बढ़िए रेस्टी,
तो दोस्तों, छींक आना हमारी नाक का सुपर पावर है। अगली बार जब छींक आए, अपने दोस्तों को बोलो मुझे नाक का मैजिक आ गया। हमें बताओ कि सबसे मजेदार छींक का आपका कौन सा किस्सा है। सब्सक्राइब करो और अपनी पसंदीदा छींक की इमोजी भेजो। तब तक के लिए आछी, बाय बाय। Yes! You were watching Fun Learnology. Thank you.